ठीक है दोस्तों, आज हम नए इप्सन L565 का अनबॉक्सिंग करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये मैंने शॉप से लिया है इप्सन L565। इसमें देखिए दोस्तों, वाईफाई, प्रिंट, कॉपी, स्कैन, फैक्स, इथरनेट सारा सिस्टम अवेलेबल है। ये देखिए दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें फ़ोटो में इस जगह पर L565 लिखा हुआ नहीं दिख रहा है, लेकिन इसमें कंफ्यूज ना होए, क्योंकि जब हम अनबॉक्सिंग करेंगे तो उसके अंदर, प्रिंटर के अंदर हमें L565 लिखा हुआ बिल्कुल मिलेगा। इस बात से कंफ्यूजन ना हो, ओरिजिनल ही रहता है ये। इसके बाद देखिए दोस्तों, ये टेप चिपकाई हुई जो है, ये ऊपर से मैंने नॉर्मल चिपकाई थी मेरे दोस्त ने। और ये जो देखिए दोस्तों, ये शॉप से लिया हुआ रहता है, तो यहाँ पर एक गोला रहता है। और किसी किसी में जो फ्लिपकार्ट या अमेजोन या इनके थ्रू ऑनलाइन बाय करते हैं, उसमें कभी कभी यहाँ पर भी गोला आता है। बाकी कोई दिक्कत नहीं, ये भी दो गोले हो एक गोला हो, कोई दिक्कत नहीं रहती है, दोनों सेम ही रहता है। ये देखिए दोस्तों, ये 33 प्रिंट करता है ब्लैक एंड वाइट 1 मिनट में, और 15 प्रिंट करता है कलर। स्कैन रेजोल्यूशन इसका 1200 गुणित 2400 DPI है, और प्रिंट रेजोल्यूशन इसका 5760 गुणित 1440 है। ये देखिए दोस्तों, गौर से देख लीजिए, कोई कन्फ्यूजन ना हो, लेने में आपको दिक्कत ना हो। ये देखिए दोस्तों, सारा कॉर्नर आपको बता देता हूँ मैं। देखिए दोस्तों, ये L565 मॉडल नंबर है, ये सीरियल नंबर है और प्रोडक्ट नंबर है। ये देखिए दोस्तों, ये इसका लखनऊ से आया, लखनऊ का बना हुआ है, इंदौर में सप्लाई हुआ है। ठीक है, अगस्त 2018 में बना हुआ है। 17,599 इसकी प्राइस कंपनी ने दी हुई है, लेकिन कुछ अल्टर कम ज़्यादा हो सकता है अपने अपने शॉप के हिसाब से। ये देखिए तो, कंट्री ऑफ इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का बना रहता है ये ध्यान रखें। ये इसका कंपनी का एड्रेस है, और कुछ चीज़ें इसमें है। ठीक है दोस्तों, अब इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। देखिए दोस्तों, इसके अंदर एसेसरीज में आती है इप्सॉन सॉफ्टवेयर की DVD, और ये इप्सॉन की कोई बुक दी हुई है हिंदी इंग्लिश में सॉफ्टवेयर डाउनलोड के हिसाब लिए। देखो दोस्तों, ये पावर केबल है। ये देखिए दोस्तों, ये डेटा केबल है, USB केबल जिसे बोलते हैं।
सॉरी, ये बोतल इसके साथ में आई हुई है इंक की। 4 बोतल आती है साथ में। ये देखिए दोस्तों, ये मेजेंटा, ये सियान, ये येलो, ये ब्लैक, और ये सब है इप्सॉन कंपनी की ओरिजिनल, और ये इनके मॉडल नंबर है 664 664, ये इनके मॉडल नंबर है। इस मॉडल नंबर से डलता है। ये देखिए मेड इन इंडोनेशिया सभी में लिखा हुआ है। उसके बाद दोस्तों ये देखिए, ये बोतलें, ये देखिए इस तरफ लिखा हुआ 70 ml 70 ml की सभी बोतलें रहती है। ठीक, नॉर्मल जो 380 मॉडल, 210 मॉडल, एल सीरीज के मॉडलों में डलती है, वही वही बोतल है ये टोटल। और उसे उठाता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने निकाला है बाहर। इसका फॉर्म जो है ये निकाल दिया है मैंने बाहर। इधर से ये दूसरा फॉर्म निकाल दिया मैंने बाहर। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपकी ये कन्फ्यूजन दूर कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये L565 लिखा हुआ यहाँ पर मिलता है। और ये फ़ोटो हमने जो देखी थी, इसमें कन्फ्यूजन हर बार रहता है कि फ़ोटो में, ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ा उजाले में कर दिया है लाइट में, ये L565 लिखा रहता है, और हमने जो फ़ोटो देखते हैं बाहर, वहाँ पर नहीं लिखा रहता है। ठीक है, अब इसमें कुछ टेप है, वो निकाल देता हूँ मैं और आपको थोड़ा और डिटेल बताता हूँ मैं। उसके लिए मैं कुछ देर के लिए पॉज कर रहा हूँ। अच्छा सॉरी दोस्तों, एक केबल बता रही थी, ये है, ये देखिए दोस्तों, ये ईथरनेट केबल है, ईथरनेट केबल। जैसे इसका बेसिक उपयोग होता है, मतलब जैसे पहले एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफ़र के लिए जो उपयोग होता था, और बस उसी टाइप का उपयोग इसका भी होगा। अगर हमें प्रिंटर के थ्रू किसी लैपटॉप, डेस्कटॉप, कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफ़र करना होगा, तो उसके लिए आपस में ये सहयोग करेगा। अब मैं कुछ समय के लिए पॉज कर रहा हूँ, टेप निकाल रहा हूँ प्रिंटर की सारी। ठीक है दोस्तों, मैंने सारी प्रिंटर की टेप निकाल दी है, ये इस साइड में, और ये इसका इधर एसेसरी पड़ी है, और ये प्रिंटर है L565। तो देखिए दोस्तों, ये पावर ऑन ऑफ का बटन है, इसमें वाईफाई कनेक्ट हो जाता, मतलब अगर आपको डाटा केबल का इस्तेमाल नहीं करना हो, डायरेक्ट कमांड देना हो किसी मोबाइल अथवा किसी अन्य डिवाइस से, तो वो इसमें वाईफाई के थ्रू भी डायरेक्ट प्रिंट आउट कॉपी निकाल सकते हैं। ये ओके, सब इसके फंक्शन दिए हुए हैं, होम बटन है, बैक बटन, ये इसके सब 1 2 3 कॉपियाँ निकालना, जो भी फंक्शन इसमें वो दिया हुआ है। ये स्टॉप रीसेट करने का है, ये ब्लैक एंड वाइट कॉपी निकालने का है, ये कलर कॉपी निकालने का है। ये कॉन्टेक्ट भी शायद इसमें सेव हो जाते हैं। और ये ऊपर देखिए दोस्तों, ये ADF लिखा हुआ है, यहाँ पर ADF फाइल भी कर कॉपी टाइप करके कॉपी निकाल सकते हैं इसके द्वारा, ADF में कन्वर्ट करके डायरेक्ट कॉपी। और उसके बाद मैं आपको इसके पीछे ले चलता हूँ प्रिंटर के। देखिए दोस्तों, ये इसका USB पोर्ट है। अगर कनेक्ट करना हो किसी पुराने टाइप के जो हमारे कंप्यूटर रहते थे, उसमें शायद
वाईफाई सिस्टम नहीं रहता है, तो उसमें के दो उससे कनेक्ट करने के लिए यूएसबी केबल है। और नॉर्मल किसी में भी कर सकते हैं यूएसबी द्वारा भी, अगर वाईफाई का इस्तेमाल नहीं करना हो तो। उसके बाद ये देखिए ये लाइन केबल है, ये एक्सिट केबल है। शायद इसमें से कोई सी ईथरनेट केबल भी होगी, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। ये लिखा है यहाँ पर LAN 10/100 ये लिखा हुआ है, ये भी कोई केबल है, ध्यान नहीं है। उसके बाद में ये देखिए ये पावर बटन की केबल यहाँ पर नीचे रहती है, यहाँ पर सामने, ठीक। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में ये दोस्तों ये देखिए, ये जो है फिर से बता देता हूँ मैं। ये ऐसा खुलता है और ऐसा होता है इस टाइप से। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम पेपर डालेंगे जो A4 साइज का होगा, अथवा फ़ोटो प्रिंट करने के लिए जो पेपर होगा, इससे हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये नीला जो फ़ोटो का पेपर सेट करने के लिए, ठीक है। इधर उधर आगे पीछे सब दूर हो जाता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये ADF के हिसाब से है, यहाँ पर भी सेट होता है। ये पेपर का साइज़ कम ज़्यादा यहाँ से भी होता है ADF निकालने के लिए। उसके बाद देखिए दोस्तों, अभी ये नया है, अभी मैंने इसे चालू नहीं करा है, केवल रिव्यू दे रहा हूँ मैं इसका। और ये टेप मैंने निकाली नहीं है, इसको ऐसा खोलेंगे इस टाइप से। यहाँ पर जो भी A4 कागज़ या जो भी हमें फ़ोटोकॉपी करना हो, प्रिंट कलर या ब्लैक एंड वाइट जो भी कॉपी करना हो, यहाँ पर रखेंगे इस कांच पर, ठीक है दोस्तों। ये रख दिया मैंने वापस। उसके बाद दोस्तों ये देखिए यहाँ से खुलता है, ये तो ऊपर से मैंने बताया, ये वाला ठीक। और एक नीचे यहाँ से भी खुलता है, ये 1 मिनट, अच्छा सॉरी, यहाँ से खुलता है शायद। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ से ये कॉर्नर दिया हुआ है ना, ये दूसरा कॉर्नर यहाँ पर, ये देखिए गड्ढे जैसा है, थोड़ा ढंग से आपको दिख नहीं रहा होगा। ये जो गड्ढे जैसा हल्का सा, ये वाला, इसको और इसको दोनों को एक साथ पकड़ के थोड़ी सी मशक्क़त करना पड़ती है, हल्की सी, दोनों हाथ लगाना पड़ेगा। इसलिए शायद ये कैमरा मैं अकेला ही चला रहा था। ये देखिए ये हल्का सा है, कोई कुछ भी नहीं उसमें। ये इसका खुल जाता है। मान लो यहाँ पर कोई पेपर वेपर फंस जाता है, तो थोड़ा घुमा देता हूँ लाइट में मैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे मान लो कोई बाई चांस पेपर फंस गया तो उसे हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं। ये इसका हेड दिया हुआ है, ये वाला, ये पाइप दिया हुआ है। और ठीक है दोस्तों, ये इसके अंदर का भाग, कभी पेपर फंस जाए तो काम आता है, ठीक है। बाकी इसकी ज़रूरत बार बार खोलने की नहीं है। ये हमने इसे बंद कर दिया। उसके बाद थोड़ा सा पीछे करा और ये देखिए दोस्तों, ये इसका जो है, ये इसका इंक टैंक है। इसे हल्का सा ऐसा करा और ये निकाल दिया इसका, ये इंक टैंक। इसका इंक टैंक ये निकाल दिया गया। बस यहाँ से इसे खोले, यहाँ ब्लैक एंड वाइट, ये देखिए ये ब्लैक एंड वाइट लिखा हुआ है, इसमें ब्लैक कलर डलेगा। ये येलो लिखा हुआ है, इसमें येलो डलेगा। ये मैजेंटा लिखा है, इसमें मैजेंटा डलेगा। ये सियान लिखा है, इसमें सियान कलर डलेगा। बस कलर डालने के बाद में इसे वापस अच्छी तरह से दबा करके बंद कर दें, ठीक है दोस्तों। इसी के पाइप अंदर गए हुए हैं ये हेड में, और ये हेड से काम करता है। ये 2 टेप रह गई है, ठीक है। इसे बाद में निकाल दूँगा मैं। ये लगाया, बंद करा, फिर
हल्का सा बस यहाँ पर जा कर के ये अटका दिया, ये हो गया। ठीक है दोस्तों, वैसे ये बहुत बढ़िया मॉडल है और इसके विषय में और आगे जो भी इसके बारे में चालू करूँगा इसे तो बताऊँगा। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आने वाले आगे जो वीडियो हैं उन्हें और बेहतर तरीके से बना सकूं। लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें। धन्यवाद दोस्तों। हमारे चैनल का नाम है A to Z सिनेमा। तो टेक्नोलॉजी संबंधित इस चैनल पर अच्छी वीडियो आएगी जो बहुत इम्पोर्टेंट रहेगी। उसे देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें। इस वीडियो को हो सके तो शेयर, लाइक भी कर दें। धन्यवाद।